आज हम आपके लिए लेके आए हैं मूली के बहुत ही टेस्टी फूले फूले एकदम सॉफ्ट पराठे की रेसिपी। तो इस वीडियो में हम आपको सारे टिप्स बताएंगे जिससे ना आपके पराठे फटेंगे और एकदम फूले फूले बनकर तैयार होंगे। और चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने 5 मूली ली हुई है। इसे हमें कद्दूकस कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने इसे मीडियम वाले से कद्दूकस कर रही हूँ, बहुत बारीक नहीं कद्दूकस करना है। तो इसे कद्दूकस करके तैयार कर लें। तो इसी तरह से सारी मूली को कद्दूकस करके तैयार कर लें। तो मूली हमने सारी कद्दूकस कर ली है। अब हम इसमें थोड़ा सा आधा चम्मच जितना नमक डाल देते हैं, अच्छी तरीके से मिला दें। बहुत ज्यादा नमक इस्तेमाल नहीं करना है। अच्छी तरीके से मिलाकर इसे हमें 15 मिनट के लिए ढककर छोड़ देना है। 15 मिनट बाद देखेंगे तो इसमें से थोड़ा सा पानी छूट आएगा मूली का। और इसे हमें पानी को इससे निचोड़ लेना है। चाहे तो आप हाथ से निचोड़ सकते हैं, पर कपड़े से निचोड़ेंगे तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से पानी इसका निकल जाएगा। तो थोड़ी थोड़ी सी मूली लेकर इसका पानी हमें निचोड़ लेना है। और इसमें जो पानी निकलेगा उसे हम वेस्ट नहीं करेंगे। इसी पानी का हम आटा गूंथने में इस्तेमाल करेंगे। तो मूली को अच्छी तरीके से निचोड़ लेना है, पानी अलग कर देना है। जितना आप अच्छी तरीके से इसे पानी निचोड़ लेंगे उतने ही अच्छे आपके पराठे बनेंगे। तो यहाँ पे मैंने देखिए इसे निचोड़ कर तैयार कर लिया है। इसी तरह से पूरी मूली को हमें पानी निकाल लेना है। अब यहाँ पर मैंने 1.5 कप गेहूं का आटा लिया है। अब हम इसमें आधा चम्मच अजवाइन को क्रश करके डाल देते हैं। अच्छी तरीके से मिला दें। और जो मूली वाला पानी था उससे हम आटा गूंथ रहे हैं, तो पानी हमें इसमें ऐड कर देना है और इसका हमें सॉफ्ट आटा गूंथ कर तैयार कर लेना है। तो आटे को हमें एकदम सॉफ्ट सा लगाकर तैयार करना है। बहुत टाइट कर देंगे तो भी आपके पराठे फटने लगेंगे, तो इसलिए इसका सॉफ्ट सा आटा लगाकर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ मूली का ही पानी इस्तेमाल किया है और एक्स्ट्रा पानी इस्तेमाल नहीं किया है। इसे हमें अच्छी तरीके से मसल कर चिकना कर लें। तो आप देख सकते हैं एकदम सॉफ्ट सा आटा हमारा लगकर तैयार हो गया है। और इसे हमें ढककर रेस्ट होने के लिए रख देते हैं। तो लगभग आधे घंटे के लिए इसे रेस्ट होने के लिए रख देते हैं। और जो मूली हमने बनाई थी उसमें हमें हरी मिर्च डाल देना है। 2 यहाँ पे मैंने हरी मिर्च इस्तेमाल की है। 1 इंच कद्दूकस की हुई अदरक, आधा चम्मच नमक डाल दें, थोड़ी सी धनिया पत्ती, 1/3 चम्मच आमचूर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, 1/4 चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच जीरा पाउडर। अच्छी तरीके से इन मसालों को मिला दें। आप चाहे तो लाल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर पराठों में अगर हरी मिर्च इस्तेमाल करेंगे तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। तो इसको मैंने अच्छी तरीके से मिला लिया है। अब जो हमने आटा रखा था उसे हमें लोइयां बना लेनी है। और इसे हमें अच्छी तरीके से चिकना कर लेना है। और इसे हमें इसमें सूखा आटा लगाकर हल्का सा प्रेस कर देना है और इसे थोड़ा सा बेल कर तैयार कर लेना है। और अब हम इसमें मूली डाल देते हैं। अच्छी तरीके से इसे बंद कर दें। और मूली इसमें बहुत ज्यादा इस्तेमाल ना करें, तो अच्छी तरीके से इसे बंद कर देना है। और अब हम इसमें फिर से सूखा आटा लगाकर इसे बेल लेते हैं। तो आटा इसमें थोड़ा सा आपको ज्यादा लगाना पड़ेगा, तभी ये अच्छे बनेंगे। इसे बेल लेना है हमें थोड़ा सा, पहले हाथों से हल्का सा प्रेस करना है, उसके बाद में इसे बेल कर तैयार कर लें। और इसमें हमें फिर से एक बार सूखा आटा लगा लेना है और फिर से हमें इसे हल्के हाथों से पतला सा बेल कर तैयार कर लेना है। बहुत ही आसानी से ये बनकर तैयार हो जाएंगे और ये फूटेंगे भी नहीं।
बहुत ही बढ़िया सा हमारा पराठा बनकर तैयार हो गया है। अब हम तवा गर्म करते हैं। इसमें हमें पराठों को डालकर देना है, कुछ सेकंड्स के लिए पकने देना है। उसके बाद में इसे हमें पलट देना है, ऊपर से थोड़ा सा तेल लगा देना है और इसे फिर से पलटकर दोनों साइड से तेल लगाते हुए अच्छी तरीके से पलटते हुए इसे सेंक लेना है। पराठा देखिए हमारा फूलना शुरू हो गया है, तो इसे दोनों साइड से पलटते हुए अच्छी तरीके से सेंक लें और गैस का फ्लेम आपको मीडियम से हाई के बीच में रखना है, लो फ्लेम पे इसे नहीं फ्राई करना है। तो आप देख सकते हैं एकदम गुब्बारे जैसा फूलकर तैयार हुआ है पराठा, बहुत ही यम्मी बनकर तैयार होता है। और भी मैंने कई सारे पराठों की रेसिपी शेयर की है, जिसमें से आलू पराठा, पनीर पराठा, गोभी पराठा, सत्तू पराठा, बहुत सारे पराठों की रेसिपी है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से चेक कर सकते हैं। तो हमारा सॉफ्ट सॉफ्ट से पराठे बनकर तैयार हो गए हैं। आपको एक कट करके भी दिखा देते हैं। तो बहुत ही यम्मी बनकर तैयार हैं, आप भी बनाइए। वीडियो को जरूर लाइक करिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर एक बढ़िया रेसिपी लाते हैं। धन्यवाद।